2 फुट के करीब बर्फ हो चुकी है। और चलो जी, ये कुछ हद तक हम जरा साफ कर लेते हैं। तो गड्ढों की कंडीशन आप देख लें इस टाइम उनको। तो ये जो आप इस टाइम मेरे पीछे देख रहे हैं, न्यूयॉर्क में बहुत सालों के बाद इस तरह का विंटर स्टॉर्म आया है। ये इस टाइम फरवरी 2026 है। और मैंने है अपनी लाइफ में यहाँ पे अब तक का ये इस तरह का हैवी सीन नहीं देखा। तो ये आप मेरे पीछे देख रहे हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि गाड़ियों की कंडीशन क्या है। मेरी अपनी गाड़ी भी, तो ये चेक करें मेरी गाड़ी की हालत। ये एटलीस्ट 2 फुट के करीब बर्फ हो चुकी है और इसको यहाँ से निकालना बहुत मुश्किल है इस टाइम। अभी फ़ायदा नहीं है, मेरे पास शॉवल नहीं है। तो वरना हम साइड से ये बर्फ़ अगर सही कर दें तो हमें बड़ी आसानी होगी। नहीं तो क्या होता है कि बाद में, मैंने आपको जैसा कि पहले बताया है, कि बर्फ़ बहुत हार्ड हो जाएगी और फिर गाड़ी का निकलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। चलो जी, ये कुछ हद तक हम ज़रा साफ कर लेते हैं ये, क्योंकि फिर बाद में नहीं होना ये। बुलाएगी। तो गड्ढों की कंडीशन आप देख लें इस टाइम उनको भी काफ़ी मेहनत करनी पड़ेगी ये स्नो साफ करने में। कुछ लोग अभी से लगे हुए हैं। तो ये चेक करें ज़रा, ये इस टाइम गाड़ियों का बाहर निकलना तो ऑलमोस्ट नामुमकिन सा है। और जो सीन है इनको साफ़ करने में, गाड़ियाँ अपने घरों को साफ़ करने में, जो न्यूयॉर्कर्स हैं इनको काफ़ी दिक्कत होने वाली है। हफ्ता 2 हफ्ता तो लग जाएंगे गाड़ियों को बाहर निकालने में, सड़कों को पूरी तरह साफ़ करने में। तब तक के लिए यही है कि जितना हो सके घर में रहें। अगर आपने बाहर जाना है तो ट्रेन यूज़ करें, बसेस यूज़ करें। तो अपनी गाड़ियाँ इमरजेंसी की सूरत में निकालें।